अस्सलाम वालेकुम। कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली? आप सब ठीक है, खैरियत से हैं? नादिया का किचन 2880 हाजिर हूँ जी। आज खशकास बन रही है। खशकास मैंने तकरीबन 5 से 6 घंटे पहले भिगो के रख दी थी। फिर मैंने इसे एक बाउल से दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र करती रह गई और इसको इस तरह से वॉश किया है ताकि इसमें नीचे मिट्टी ना हो। सारा मैंने इसको अच्छे से वॉश करके अब मैंने इसको साथ ही ग्राइंड कर लिया। इसको कूटा भी जा सकता है और अच्छे से हम इसको पीस भी सकते हैं। और मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है जग में और काफ़ी देर इसको टाइम लगता है ग्राइंड होने में। मैं थोड़ा करती हूँ, फिर रुक जाती हूँ, फिर इसको दोबारा चला देती हूँ। इस तरह से ये हमारी अच्छे से ग्राइंड हो रही है। तकरीबन 15 से 20 मिनट और भी इसको टाइम दूंगी। 2 से 3 मिनट चलाती हूँ, फिर इसको बंद कर देती हूँ, फिर इसको दोबारा चलाती हूँ तो ये अच्छे से ग्राइंड हो जाएगी। इस तरह से ये बाकी की भी जो भिगी हुई है मैं इसको भी अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। बहुत ही ज़बरदस्त बनती है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये रेशे के लिए है, बच्चों के फ्लू के लिए, अगर बच्चों को बलगम में बहुत ज़्यादा कफ़ है, बहुत अच्छी ये है। आप इसको कुक करें और बच्चों को खिलाएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा इसका मास्क भी तैयार किया जाता है। ये वाइटिंग के लिए भी बहुत ज़बरदस्त है। ये इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तकरीबन 3 से 4 घूंट मैं पानी के ऐड करती हूँ, फिर इसको ग्राइंड कर लेती हूँ। ये अच्छे से मैं इसको ग्राइंड करूँगी ताकि इसका कोई दाना बाकी ना रह जाए। फिर ये पक के बहुत ही मज़े की लगती है जी। ये हमारी खशकास अच्छे से ग्राइंड हो चुकी है। बिल्कुल ये देखें, बिल्कुल ये इसके तमाम दाने सॉफ्ट हो चुके हैं, बिल्कुल हलवे जैसे। अब मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इसके साथ ही जो मैंने स्पाइसेस ऐड करने हैं, स्पाइसेस में मैंने नमक ले लिया है 2 टेबल स्पून, मेथी ले लिया है 1/2 टेबल स्पून, हल्दी भी 1 टेबल स्पून है, रेड मसाला 1.5 है और सौंफ ले लिए हैं मैंने 1/4 स्पून। और धनिया साबित मेरे पास अवेलेबल है तो मैंने ये ले लिया 1 टेबल स्पून। अब जी मैंने लहसुन अदरक और जी टमाटो के पेस्ट को ऑयल में अच्छे से फ्राई कर लिया है। अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब तमाम मसाला मैं इसमें ऐड करने लगी। अब जी लहसुन अदरक और टमाटो को मैंने ऑयल में अच्छे से इनका तड़का लगा लिया है, भून लिया है। अब मैं तमाम स्पाइसेस भी इसी में ऐड कर रही हूँ। 2 मिनट मैंने अच्छे से इनको मिक्स करना है और भून लेना है। फिर मैं खशकास में इसको ऐड कर लूँगी। आपने 2 से 3 मिनट की अच्छे से मसालों की भुनाई कर लेनी है। बहुत ही बेहतरीन हमारी ये खशकास बन के रेडी होगी। अब जी ये 1/4 स्पून मैं इसमें ज़ीरे का भी ऐड कर रही हूँ। फिर मिक्स करते हैं, फिर इसको अच्छे से भून लेते हैं। अभी ये मैं तमाम मसाला खशकास में ऐड करने लगी हूँ। फिर हम कढ़ाई को चूल्हे पे रखते हैं और अच्छे से इसको पकने के लिए रख देते हैं। देखें जी मैंने ऐड कर लिया है पैन वाला तमाम मसाला खशकास में। जी मैंने खशकास में घी भी और डाला था। इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल या घी डलता है, फिर ये बहुत अच्छे से बनती है। मैंने इसमें 1 टमाटो और बारीक बारीक कट करके डाल दिया था और 2 अदर छोटे साइज़ के प्याज भी कट करके डाल दिए थे और हरी मिर्चें भी और हरा धनिया भी। तकरीबन 20 से 25 मिनट में ये हमारी खशकास बन के अच्छे से रेडी हो चुकी है। बहुत मज़े की बनती है, बहुत ही फ़ायदेमंद है इसका सालन। आप लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि किस किस को ये पसंद है। मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई रेसिपी, नए स्टाइल, नए अंदाज में। अगर आपको ये मेरा सालन और ये मेरा तरीका और रेसिपी पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सबसे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई रेसिपी में। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआ में याद रखा करें।